लॉस हो चुका था तो हम लोग जा रहे हैं। बेबी हाय। हम लोग वर्कशॉप पहुंच चुके हैं, अब हम अंदर जा रहे हैं। क्या हो गया? रोया भी नहीं। अब क्या करना है, रुलाना है? अब कोको की वैक्सीनेशन हो चुकी है और हम लोग घर जा रहे हैं। वी आर ऑन आवर वे टू होम।